Bismillahirrahmanirrahim. Assalamu alaikum. Today our topic is light and pigments and nature of sunlight. मीन्स आज हमने जो टॉपिक पढ़ना है उसमें हम देखेंगे कि नेचर ऑफ सनलाइट या नेचर ऑफ लाइट किस तरह की है, लाइट किस तरह ट्रैवल करती है, लाइट की वेवलेंथ से क्या मुराद है, देन लाइट फोटोन से क्या मुराद है। ये सारी बातें आज हम इस टॉपिक में पढ़ेंगे। तो सबसे पहले लाइट है क्या। नेचर लाइट इज़ इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस। लाइट इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी इन इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस। और वैक्यूम के अंदर ये ट्रैवल करती है 1,86,000 माइल्स पर सेकेंड। ठीक है। अदर एग्जांपल्स हैं हमारे पास माइक्रोवेव्स, रेडियो वेव्स, एक्स रेज, गैमा रेज, ये सारी की सारी लाइट की एग्जांपल्स हैं। हर टाइप की अलग से वेवलेंथ है एंड अलग से फ्रीक्वेंसी। ईच टाइप हैज़ डिफरेंट वेवलेंथ एंड फ्रीक्वेंसी। मीन्स माइक्रोवेव की अपनी वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी, सनलाइट की अपनी वेवलेंथ फ्रीक्वेंसी, एक्सरेज की अपनी वेवलेंथ एंड अपनी फ्रीक्वेंसी। लाइट में बी ऑफ डिफरेंट कलर, रेड, ऑरेंज, येलो, ग्रीन, ब्लू, इंडिगो, वॉयलेट कलर। ठीक है। तो ये सारे के सारे लाइट के कलर्स हैं। लाइट दैट हिट एन ऑब्जेक्ट कैन बी एब्जॉर्ब, ट्रांसमिटेड और रिफ्लेक्टेड। वेरी कॉमन कि आपके पास जो लाइट है वो अगर किसी ऑब्जेक्ट को हिट करेगी, फॉर एग्जांपल अगर दीवार पे ही हिट कर रही है, या तो वो रिफ्लेक्ट होगी या एब्जॉर्ब होगी या फिर वापस ट्रांसमिट हो जाएगी। कुछ उसका ये इस तरह होगा कि या तो वो ऑब्जेक्ट उसको एब्जॉर्ब कर लेगा या फिर रिफ्लेक्ट कर लेगा। अब जो लाइट का कलर है, यानी लाइट वाइट है, ब्लैक है, ब्लू है, किस कलर की है, वो कलर होता है लाइट की रिफ्लेक्शन की वजह से। जो लाइट रिफ्लेक्ट होके वापस जाती है वही कलर हमें नज़र आता है। ठीक है। ऑल कलर रिफ्लेक्टेड वो हैं वाइट कलर। अगर सारे के सारे कलर रिफ्लेक्ट हो जाते हैं तो हमें जो है लाइट वाइट कलर में नज़र आती है। अगर सारे के सारे कलर जो हैं वो ब्लैक हैं, एब्जॉर्ब हो जाएंगे सॉरी, तो वो ही लाइट हमें फिर लाइट नज़र ही नहीं आती, फिर लाइट कलर जो है वो ब्लैक होगा। ऑल बट ब्लू एब्जॉर्ब, जब सिर्फ ब्लू कलर एब्जॉर्ब होगा तो वो फिर ब्लू कलर की होगी, दिस वन। देन नेक्स्ट हमारे पास जो है वो नेचर ऑफ लाइट। नेचर ऑफ लाइट के अंदर हम ये देखते हैं कि लाइट की नेचर क्या है, लाइट की वेवलेंथ क्या है, लाइट के स्पेक्ट्रम क्या है, विजिबल लाइट क्या है। लाइट इज़ अ फॉर्म ऑफ एनर्जी नाउन एज इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशन। यही बात पहले से एक्सप्लेन कर चुकी हूँ मैं कि लाइट जो है वो एनर्जी की फॉर्म है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक रेडिएशंस की फॉर्म में। लाइट ट्रेवल इन रिदमिक वेव। रिदमिक वेव का मतलब है कि रेगुलर पैटर्न में, रेगुलर पैटर्न में लाइट ट्रैवल करेगी। लाइट के ट्रैवल की वजह से हमारा जो इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड है वो डिस्टर्ब हो जाता है, यानी इलेक्ट्रिक और मैग्नेटिक फील्ड की डिस्टर्बेंस की वजह से हमें हमारी लाइट ट्रैवल करती है, लेकिन रिदमिक वेव की फॉर्म में या रेगुलर पैटर्न की फॉर्म में। अब नीचे डायग्राम के अंदर एक हमें दिखाया गया है कि पीक दिखाई गई है, ट्रफ दिखाई गई है, क्रस्ट है, वेलोसिटी है, वेवलेंथ है, देन नंबर ऑफ पीक्स हैं जो वी से डिनोट है, वेवलेंथ लैम्डा and velocity. The distance between two crust or trough of electromagnetic wave is called as wavelength. Wavelength की definition है distance between two crest and troughs. Then entire range of radiation is known as electromagnetic spectrum. Spectrum means entire range. When electromagnetic spectrum, then this is known as entire range of radiations. रेडिएशंस की पूरी रेंज को हम इलेक्ट्रोमैग्नेटिक स्पेक्ट्रम कहेंगे। विजिबल लाइट है, यहाँ भी क्वेश्चन बन सकते हैं। डिफाइन विजिबल लाइट, द नैरो रेंज ऑफ लाइट। विजिबल मीन्स वी कैन सी बाय नेकेड आई। विजिबल मीन्स यही है कि हम किसी चीज़ को हम देख सकते हैं। तो विजिबल लाइट वो है जो हमें नज़र आ रही है। तो नैरो रेंज ऑफ लाइट जिसकी वेवलेंथ है 380 से 750 नैनोमीटर इज़ डिटेक्टेबल बाय ह्यूमन आई, यानी हम देख सकते हैं उसको, एंड कॉल्ड एज विजिबल लाइट। समटाइम लाइट बिहेव एज हैविंग डिस्क्रीट पार्टिकल्स। अब कुछ ऐसे टाइम है जिसमें वो डिस्क्रीट पार्टिकल्स हैं, उसके एक स्पेसिफिक पार्टिकल्स हैं, हर पार्टिकल की अपनी एक स्पेसिफिक अमाउंट ऑफ एनर्जी है। उस पार्टिकल्स को जो एक उसकी एक अलग से यूनिट है उसको फोटोन कहते हैं। ईच डिस्क्रीट पार्टिकल इज नाउन एज फोटोन एंड ईच फोटोन हैज़ अ फिक्स अमाउंट ऑफ एनर्जी। अमाउंट ऑफ एनर्जी इज़ इन्वर्सली रिलेटेड टू द वेवलेंथ ऑफ लाइट, यानी कि अगर वेवलेंथ ऑफ लाइट कम होगी तो उसकी एनर्जी ज़्यादा होगी, अगर वेवलेंथ ऑफ लाइट ज़्यादा होगी तो एनर्जी उसकी कम होगी। ठीक है, यानी इन्वर्सली रिलेशन है उनका आपस में। प्रॉपर्टीज़ ऑफ लाइट, तो इवन लाइफ डिपेंड्स ऑन इट। एनर्जी यूनिट ऑफ लाइट आर कॉल्ड एज फोटोन। फोटोन जो हैं वो एनर्जी यूनिट्स हैं लाइट के। एनर्जी पैकेट्स भी इनको कहा जाता है। विजिबल लाइट अकर बिटवीन यूवी एंड इंफ्रारेड रेडिएशंस के दरमियान में, अल्ट्रावायलेट एंड इंफ्रारेड रेडिएशंस के दरमियान में जो है वो विजिबल लाइट है। अकर इन स्पेक्ट्रम ऑफ कलर्स, यानी कि कलर हमें नज़र आ रही है। विजिबल लाइट कंटेन
राइट अमाउंट ऑफ एनर्जी फॉर बायोलॉजिकल रिएक्शंस। अब विजिबल लाइट के अंदर इतनी पावर है कि वो बायोलॉजिकल रिएक्शंस को करवाने की एबिलिटी रखती है, उसके अंदर एग्जैक्ट वो अमाउंट है मौजूद है एनर्जी की कि वो बायोलॉजिकल रिएक्शंस करवा सकती है। यानी जैसे फॉर एग्जांपल फोटोसिंथेसिस, फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स। फोटोसिंथेटिक पिगमेंट्स से पहले हमें समझना चाहिए कि पिगमेंट्स क्या होते हैं। सब्सटेंसेस दैट एब्जॉर्ब लाइट आर कॉल्ड एज पिगमेंट्स। पिगमेंट्स कहते हैं हम उनको। इफ़ अ पिगमेंट इज इल्यूमिनेटेड इन वाइट लाइट द कलर वी सी इज कलर रिफ्लेक्टेड बाय पिगमेंट। वेरी सिंपल, हम पहले भी पढ़ चुके हैं कि कलर किस वजह से है, जो रिफ्लेक्ट हुई है लाइट उसकी वजह से। तो जो पिगमेंट कलर को रिफ्लेक्ट करता है, अपने अंदर एब्जॉर्ब नहीं करता, उस पिगमेंट का कलर वही नज़र आता है। द मेजर फॉर एग्ज़ाम्पल, अगर जहाँ पे है कि ग्रीन कलर है, ग्रीन कलर जो है वो क्लोरोफिल का है, तो क्लोरोफिल ग्रीन कलर को रिफ्लेक्ट करेगा। द मेजर पिगमेंट इन लीव क्लोरोफिल अपीयर ग्रीन। वाई? यहाँ भी क्वेश्चन बनता है वाई क्लोरोफिल अपीयर्स ग्रीन, बिकॉज इट एब्जॉर्ब रेड एंड ब्लू लाइट वाइल ट्रांसमिट ग्रीन। ग्रीन कलर को ट्रांसमिट करता है, जिस वजह से क्लोरोफिल का कलर ग्रीन होता है। क्लोरोफिल इज एक्चुअली अ फैमिली ऑफ पिगमेंट विद सिमिलर केमिकल स्ट्रक्चर। क्लोरोफिल जो है वो फैमिली ऑफ पिगमेंट्स है जिसका सिमिलर केमिकल स्ट्रक्चर है। केमिकल स्ट्रक्चर्स अगर उनके सिमिलर होंगे तो वो सारे के सारे क्लोरोफिल की फैमिली है या क्लोरोफिल के मेंबर्स हैं।